हम लेंगे 1/4 नमक ग्लास में डालेंगे और ल्यूक वार्म वाटर, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपका पानी तैयार हो गया है। हम एक क्रिया करने जा रहे हैं। इसको करने की विधि बहुत ही आसान है। आप नाक से पानी लेंगे, सक करेंगे और मुंह से पानी को धीरे धीरे बाहर। इस क्रिया का नाम है जल नीति, जो कि गले से ऊपर के रोगों के लिए, साइनस, रेडनेस, आंखों की रोशनी में कमी हो उसके लिए नीति का अभ्यास बहुत ही लाभदायक है। ऊर्ध्व शत्रु रोगों के लिए नीति का अभ्यास बहुत ही लाभदायक है। उसके बाद हम भस्त्रिका करेंगे। नाक से पूरा पानी बाहर निकालें, धीरे धीरे अपनी नाक को साफ करें। ऐसी और वीडियोस के लिए मुझे फॉलो करें।